आपको समझाऊंगा कि अपने एनिमल्स को या अपने बर्ड्स को फीड करना जो है वो इंतहाई इकोनॉमिकल हो सकता है। एक रैबिट को क्या चाहिए अगर उसे आप गाजर, मूली और गोभी के पत्ते दें। नंबर 1 फ़ायदा ये है कि मेरा बजट जो है वो कम हो सकता है। नंबर 2 ये है कि एनवायरनमेंट के लिए अच्छा है। और नंबर 3 आप लोगों को इनकरेज करते हैं कि वो ऐसी एक्टिविटीज़ करें। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप अच्छे होंगे। मैं हूँ राशिद क़य्यूम, खैबर वाला, आपका अपना चिकन फार्मर। और आज है दिन मंडे का। और इस वीडियो में, आज की वीडियो में मैं आपको समझाऊंगा कि अपने एनिमल्स को या अपने बर्ड्स को फीड करना जो है वो इंतहाई इकोनॉमिकल हो सकता है और इंतहाई आसान हो सकता है। लेकिन अगर आप थोड़ी सी मेहनत करेंगे, थोड़ी सी लगन से काम करेंगे और थोड़ा सा आप जो है ना अपनी जो अक्ल है उसको इस्तेमाल करेंगे। आप मेरी सराउंडिंग्स देख रहे हैं कि ये कोई एक मार्केट या मंडी जैसा एक माहौल आपको जो है वो नज़र आ रहा है। होता ये है कि हमारे यहाँ हर जगह पे, ख़ास तौर पर इस्लामाबाद, रावलपिंडी में और जितने भी बड़े शहर हैं, तो वहाँ पे इतवार को सस्ता बाज़ार, या आप कह लें कि संडे बाज़ार, या आप कह लें कि सब्ज़ी मंडी टाइप जो जगह होती हैं वो सजती हैं। तो मैं अभी आज गुज़र रहा था G10 से, और G10 में आपको पता है कि यहाँ पे संडे को संडे बाज़ार जो लगता है। और ये जिस पोर्शन में मैं खड़ा हूँ, तो ये वो जगह है जहाँ पे सब्ज़ी मंडी लगती है। यहाँ लोग आकर सब्ज़ी बेचते हैं और हम लोग उनसे ख़रीदते हैं। लेकिन ज़ाहिरी बात है कि जब वो लोग जाते हैं तो आपके लिए तैयार फीड जो है वो छोड़ जाते हैं। ये जो यहाँ पे अब ज़ाहिरी बात है जो स्टॉल लगा होगा, तो उसमें पालक, उसमें मेथी, उसमें गोभी के पत्ते, उसमें मूली के पत्ते, उसमें गाजर के पत्ते, उसमें गाजर, ये देखें आप। तो ये सब कुछ यहाँ पे पड़ा हुआ है। अब करेंगे क्या कि हम यहाँ से बस थोड़ी सी मेहनत करके शॉपर भरेंगे, बोरी भरेंगे और अपने जानवरों के लिए लेकर जाएंगे। तो मैंने 1-2 शॉपर जो हैं वो तो भर लिए हैं। अब मैं मज़ीद कोशिश करता हूँ। और ये जो है ये आपकी मुर्गियों के लिए, आपके जानवरों के लिए, जैसे मेरे पास अंगूरा रैबिट्स हैं, मेरे पास गोल्डन मिस्री है, तो उनके लिए बेहतरीन फूड है। आपके इलाके में भी, आपके सेक्टर में, आपके शहर में, आपके गांव में, आपके कस्बे में, आप जिधर भी रहते हैं, तो ऐसी मार्केट्स लाजमी होंगी जहाँ पे सब्ज़ी के स्टॉल्स होते हैं, जहाँ पे दूसरे स्टॉल्स होते हैं। ये अभी मैं सिर्फ इस जगह से हिला भी नहीं हूँ, यहाँ से मैं इंटर हुआ हूँ। और मुझे बहुत सारा चारा, बहुत सारी ग्रीनरी जो है वो मुझे मिल गई है, जो कि आपके जानवरों के लिए, आपके बर्ड्स के लिए बहुत अच्छी ग़िज़ा जो है वो साबित हो सकती है। तो लाजमी आप अपने सराउंडिंग में देखिएगा, और हफ्ते में 1-2 दिन आप अपनी मुर्गियों को, उसके साथ साथ अगर आपके पास बकरियां हैं, आपने अंगूरा रखे हैं, रैबिट्स रखे हैं, या आपने बजीज़ रखी हैं, तो उन सब के लिए ये सॉफ्ट फूड जो है, जैसे पालक हो गई, मेथी हो गई, प्याज के पत्ते हो गए, अच्छा गाजर के पत्ते हो गए, मूली के, तो ये सॉफ्ट फूड देना, ये कैल्शियम और विटामिन से भरपूर एक ग़िज़ा होती है उनके लिए। तो आप ये उनको लाजमी दें। मैं अभी थोड़ी सी कलेक्शन करता हूँ और उसके बाद जो है फार्म पे जाके आपको दिखाऊंगा कि मेरे जो बर्ड्स हैं और मेरे जो एनिमल्स हैं वो सारे इनको कितने शौक़ से खाते हैं। आप अगर परेशान हैं अपने जानवरों को चारा देने के लिए या आप अपनी मुर्गियों को फीड देने के लिए, तो आप अपने इलाके में देखिएगा, वहाँ पे आपको ऐसी मार्केट्स मिल जाएंगी जहाँ से आपको फ्री में जानवरों का चारा या मुर्गियों के लिए खुराक जो है वो मिल सकती है। आपको एक क्लोज़र लुक दिखाने के लिए ये देखें, इसमें सब्जियाँ, इसमें हर किस्म का पत्ता, ठीक है। एक रैबिट को क्या चाहिए अगर उसे आप गाजर, मूली और गोभी के पत्ते दें।
ठीक है। तो मेरे ख़्याल में वो रैबिट या वो बकरी तो खुशकिस्मत होगी जिसको इस तरह का चारा या इस तरह की खुराक मिल जाती है और इस पे आपके पैसे नहीं लगने, ये आपको फ्री मिल रहे हैं। मेरे भाइयों, तो मेरे ख़्याल में ये गुड इनफ है और भी बहुत ज़्यादा यहाँ से मुझे चीज़ें मिल सकती हैं, ठीक है। लेकिन बस आज के लिए इतना ही। सिर्फ आपको बताने का मकसद ये था कि आप फ्री का चारा या अपनी मुर्गियों के लिए खुराक जो है वो कैसे आसानी से आपको मिल सकती है। इसमें कोई बड़ी साइंस, कोई परेशानी की ज़रूरत नहीं होती। और अगर आप ऐसी कोई एक्टिविटी करते हैं, ठीक है, जैसे यहाँ पे ये फालतू में चीज़ें पड़ी हुई हैं, रह गई हैं, अगर मैं यहाँ से इनको उठाता हूँ और अपने किसी मकसद के लिए यूज़ करता हूँ, जिससे मुझे 2-3 फ़ायदे हो सकते हैं। नंबर 1 फ़ायदा ये है कि मेरा बजट जो है वो कम हो सकता है। नंबर 2 ये है कि एनवायरनमेंट के लिए अच्छा है। और नंबर 3 आप लोगों को इनकरेज करते हैं कि वो ऐसी एक्टिविटीज़ करें जिससे एनवायरनमेंट को और उनको भी फ़ायदा हो सकता है। तो लिहाजा मेरे ख़्याल में इसमें कोई घबराने की, कोई शर्माने की, कोई छुपाने की ज़रूरत नहीं है। ये एक बेहतरीन काम है जिससे आपका बजट और आपके लिए आसानी पैदा हो सकती है। तो ये आज मैंने आपको प्रैक्टिकल करके दिखाया कि आप अपनी मुर्गियों के लिए फ्री में खुराक और अपने जानवरों के लिए, अगर आपने बकरियां रखी हैं, यहाँ पे बहुत सारे दोस्त जो हैं वो आते हैं जो कि अपनी बकरियों के लिए यहाँ से चारा लेकर जाते हैं। यहाँ पे बहुत सारे ऐसे गरीब लोग आते हैं जो इस तरह के बाज़ारों के बाद जो बचने वाली चीज़ें होती हैं, ये तो बहुत बड़ी मार्केट है ना, वो वहाँ तक है। इसमें फ्रूट का अलग सेक्शन है, इसमें मसाले और बाकी चीज़ों के अलग सेक्शन है, इसमें सब्ज़ी का ये अलग सेक्शन है। तो अगर इस तरह की मार्केट आपके करीब है तो आप शुक्र अदा करें और अपने लिए, अपनी मुर्गियों के लिए वहाँ से आप ऐसी चीज़ें आपको फ्री में मिल जाएंगी जिससे आपके लिए आसानी होगी, ठीक है। तो अभी हम चलेंगे, जैसा कि मैंने आपको बताया, फार्म, और वहाँ पे जब अपने बर्ड्स को और अपने रैबिट्स को ये देंगे तो फिर आपको दिखाऊंगा कि वो कैसे शौक़ से इस फ्रेश फूड को एंजॉय करते हैं। तो चलिए मेरे साथ। तो ये आप देख रहे हैं कि जो खुराक हमें फ्री में मिल रहा है उसमें कोई हमें किसी को पैसे देने की ज़रूरत नहीं है, किसी की मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। वो यहाँ पे मेरे बर्ड्स, मेरी मुर्गियाँ और मेरे रैबिट्स जो हैं वो कितना शौक़ से खा रहे हैं। ये इनकी फेवरेट ग़िज़ा कह लें और इनकी ज़रूरत भी कह लें। मैंने आपको एक दफ़ा पहले भी एक वीडियो में बताया था कि रैबिट्स जो हैं ये बड़े पत्ते वाली सब्ज़ियाँ और बड़े पत्ते वाली घास जो होती है वो इंतहाई शौक़ से खाते हैं। मुझसे उस दिन एक गलती हो गई थी और मैं ये वाली जो घास है ये लेकर आया था, जो कि साइडों से रफ़ होती है, बहुत तेज़ होती है, इवन यहाँ तक कि आपका हाथ भी काट देती है। तो फिर मैंने नोटिस किया कि रैबिट्स जो हैं वो उसको शौक़ से नहीं खा रहे, और उसकी वजह ये है कि इनके लिप्स बड़े नाजुक होते हैं, ठीक है। इनका मुंह जो है वो बहुत नाजुक होता है, जो कि इस तरह की तेज़दार खुराक जो है वो खाते हैं तो फिर इनका मुंह ज़ख्मी होने का ख़तरा होता है। तो ये वो फीड है जो कि आपको सब्ज़ी की मार्केट, सब्ज़ी मंडी या किसी भी हफ्ता बाज़ार, इतवार बाज़ार, सस्ता बाज़ार, जहाँ भी आपके इलाके में लगता है, तो कोशिश करें कि उससे नेक्स्ट मॉर्निंग अर्ली या रात को लेट नाइट जाकर आप वहाँ से ऐसी खुराक जो है वो इनके लिए कलेक्ट करें और लेकर आएँ, जो कि आपको फ्री भी पड़ेगा और आपके बर्ड्स और एनिमल्स के लिए फ़ायदेमंद भी होगा। जनाब आज की वीडियो में इतना ही, और मैं उम्मीद करता हूं कि आज की ये वीडियो जो है ये आपके लिए इंतहाई मुफीद साबित होगी। अगर वीडियो ने आपको कोई फ़ायदा दिया हो या आपने इससे कोई नई बात सीखी हो तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ लाजमी शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं हूँ राशिद क़य्यूम, खैबर वाला, आपका अपना चिकन फार्मर। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।